तो ये हमें एक ऑनलाइन ऑर्डर रिसीव हुआ है फैसलाबाद सिटी से। कल रात को हमारे अकाउंट में ठक करके एक पेमेंट आई। तो हमने कहा चलो आज सिस्टम रेडी करके इंशाल्लाह आज हम इनको इसको जो है रवाना करवा देंगे। सबसे पहले मैं आपको इसकी जो है स्पेक्स बताऊं, वो है AMD Ryzen 5 3600 A520 बोर्ड है। 16 GB की रैम हमने इसमें इस्तेमाल की है। 512 GB की इसमें NVMe है। 66 XT 8 GB का ग्राफिक कार्ड हमने इस्तेमाल किया है। 4 हीट पाइप्स हमने कूलर इस्तेमाल किया है, वाइट कलर का ये आता है। और फ्रोज़र की तरफ से ओरा M ये केस आता है जिसमें 3 इन्फिनिटी फैंस हैं। सो ये जो पूरी बिल्ड है तकरीबन 1,55,000 रुपये तक की कॉस्ट की है हमारे क्लाइंट को, जिसको अभी हम लोग हैं फैसलाबाद रवाना करवाएंगे डेवो के ज़रिए। बाकी जो ग्राफिक कार्ड है वो हम लोग नॉर्मली जब शिप कराते टाइम हम लोग ग्राफिक कार्ड निकाल लेते होते हैं। ग्राफिक कार्ड हम अलग से पैक करते हैं और सिस्टम अलग से पैक करते हैं। उसमें फ़ायदा ये हो जाता है कि हमारा जो ग्राफिक कार्ड है ये बेसिकली उसको कोई झटका वगैरह जर्ग वगैरह ना लगे तो उसे वो बच जाता है। तो ये अब हम इंशाल्लाह को थोड़ी देर तक शिप कराएंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।